देखो मेरे फ़ोन में दिक्कत है कि मेरे कोई कॉल कर रहा है मुझे तो मुझे आवाज़ नहीं आ रहा है। क्या तुम्हारे पास भी यही दिक्कत है? तुम्हारे ये फ़ोन में भी यही दिक्कत है तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट होने वाला है, क्योंकि मैं इसमें बताने वाला हूँ यदि कोई व्यक्ति कॉल कर रहा है तुम्हारे फ़ोन में तो तुम्हारे फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, तुम्हें पता नहीं लग पा रहा है, नहीं नोटिफिकेशन का पता लग रहा है, नहीं कॉलिंग का पता लग रहा है। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम है, तो ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट होगा। आपको वीडियो को इंड तक देखना होगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके सभी प्रॉब्लम को मैं सॉल्व कर दूँगा। 100% मैं गारंटी लेता हूँ कि इस वीडियो देखने के बाद तुम्हारा प्रॉब्लम का जो होगा 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना। चलो मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, डायरेक्ट पॉइंट पर चलता हूँ और सेटिंग को ओपन करता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पर सेटिंग होगा, इस सेटिंग को सिंपल तुमको ऑन कर लेना होगा। इतना करने के बाद देखो यहाँ मिलेगा तुम्हारे पास साउंड एंड वाइब्रेशन करके, यहाँ देखो साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, इस पर सिंपली तुमको क्लिक कर देना होगा। हर एक फ़ोन में अलग अलग होता है, रेडमी, रियलमी, ओप्पो, वीवो, सैमसंग, वन प्लस या क्यू, जो भी होगा सब में सेम ही रहता है, सेटिंग रहता है। तो तुमको साउंड एंड वाइब्रेशन में चले आना होगा। ठीक है, तुमको डिस्प्ले पर से दिख रहा होगा यहाँ पर सब फोन में कौन से किस नाम से जाना जाता है ना, सबको मैं नाम दे दिया हूँ, पर प्रोसेस सेम होता है, नाम अलग अलग होता है, प्रोसेस सेम ही होता है। तो तुमको सबसे पहले क्या चेक करना है, यहाँ पर चेक करना है कि तुम्हारे पास यहाँ पर है ना, ये कोई साइलेंट मोड में तो नहीं चले गए हैं। साइलेंट मोड से तुमको हटा देना होगा। इतना करने के बाद डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ दिखेगा, उसको भी तुमको ऑफ कर देना होगा। यहाँ देखो, यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब, इसको ऑफ कर देना होगा, इसको भी ऑफ कर देना होगा। ठीक है, यहाँ से बैक कर जाएंगे और यहाँ मिलेगा तुम्हारे पास मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म। इसको तुमको माइनस कर लेना होगा। यदि तुम्हें बंद होगा तो इसको सम यहाँ पर करके इसको माइनस कर सकते हो, फुल कर सकते हो या हाफ कर सकते हो। इतना हो जाने के बाद यदि तुम्हारा प्रॉब्लम इससे ही सॉल्व नहीं होता है तो देखो यहाँ पर एक और है, यहाँ पर तुमको रिंगटोन, यहाँ पर जो है रिंगटोन एक लगा लेना होगा। ठीक है, रिंगटोन लगा लेने के बाद भी तुम्हारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो तुमको एक मास्टर ट्रिक है, जो ट्रिक सबसे लास्ट में अप्लाई करते हैं। यदि प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है ना, तब जाकर हम उसको लास्ट में अप्लाई करते हैं। क्या करना होगा, यहाँ पर हम आएंगे सर्च बार में। सर्च बार में आने के बाद यहाँ पे हमको सर्च करना होगा रीसेट। रीसेट सर्च करने के बाद यहाँ देखो तुम्हारे पास एक सेटिंग दिख रहा होगा, रीसेट ऑल सेटिंग। ठीक है, तुमको इसमें से किसी पर भी क्लिक नहीं करना है, विशेषकर तुमको यहाँ पर और भी क्लिक नहीं करना, यहाँ पर तुम गलती से भी क्लिक नहीं करना। यदि इस पर तुम क्लिक करते हो तो तुम्हारा डाटा सभी खत्म हो जाएगा। इसे बोलते हैं इरेज ऑल डाटा या फैक्ट्री डाटा बोलते हैं। ठीक है, इस पर तुमको क्लिक नहीं है, तुमको सिर्फ क्लिक करना होगा, इस पर क्लिक करना होगा। इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ देखोगे तो यहाँ मिलेगा तुमको रीसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग, रीसेट ऑल सेटिंग, इरेज एसएमएस एंड एसएमएस मैसेज स्टोरेज इन आईफोन। ठीक है, इस पर तुमको क्लिक नहीं करना होगा, तुमको सिर्फ क्लिक करना होगा। तो रीसेट नेटवर्क पहले रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद तुमको स्क्रीन पासवर्ड डाल देना होगा, जो स्क्रीन पासवर्ड होगा तुम्हारा, देखो यहाँ पर स्क्रीन पर डाल देने के बाद यहाँ पर तुम्हें पीछे जाएगा रीसेट। जैसे ही तुम रीसेट पर क्लिक करोगे तुम्हारा फ़ोन जो होगा ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होगा मतलब ऑफ होकर ऑन होगा, उसका तुम्हारा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो गया होगा। ये तुम्हारा सेटिंग से प्रॉब्लम होगा। तो ये सेटिंग से प्रॉब्लम ये है, तुम्हारा हार्डवेयर कोई इशू है, जैसे कि तुम्हारा स्पीकर खराब हो गया तो वहाँ ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। तुमको जाना होगा रिपेयरिंग सेंटर में, वहाँ पर जाकर तुमको अपने फ़ोन का स्पीकर चेंज करना होगा, तभी जाकर तुम्हारा प्रॉब्लम सॉल्व होगा। ओके, मैं ऐसा करता हूँ तुम्हारा प्रॉब्लम इस सेटिंग वीडियो देखने के बाद 100% सॉल्व हो गया होगा। तो यदि सॉल्व हो गया होगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में थैंक्स बोल कर जाओ। ठीक है, धन्यवाद।